start the question number 9. This is the double column cash book with bank and cash column. Clear? Cash and bank column. We have to prepare a double column cash book with cash and bank column and transaction 1. On January 1st, 2016, commence business with cash rupees 1. Clear? It means cash account debit to capital. 1st June 2016 to capital account and the amount of rupees 1 lakh. Clear? It will record in the cash book. Second is opened a current account in central bank and deposited rupees 80,000. But a bank mein account kaise open hota hai? Then we deposit money in the bank. It means money deposit karne ki entry bank to cash. To cash and money goes to bank account 80,000 and by bank and 80,000 in cash account. It is on second date. Second date. Next is further capital introduced rupees 50,000 out of which rupees 40,000 deposited into the bank. 50,000 cash introduced ki hai business mein, it means it is a further capital or additional capital we can say, but will be the entry cash account debit, bank account debit and to capital account. Clear? Total 50,000 cash introduced out of which 40,000 deposited in the bank account. Okay? Then 10,000 cash in the business, 40,000 bank and total 50,000 in the total capital. Okay? On 3rd June, to capital account, we will write 10,000 in the cash column and 40,000 in the bank column. Clear to all? Next point is, purchase goods from Gopal on credit. Goods purchased from credit, it is not recorded in the cash book because it is a credit transaction. Clear? Next is paid to Gopal by check and discount receipt. Paid to Gopal by check. It means on 4th June by Gopal. Okay? And how much amount? Rupees 36,000. Okay? 36,000 by check payment hui hai. So by Gopal karenge 36,000 se bank balance kam ho jayega. Next point is on 8th June, sold goods to Ram on credit. It is also not recorded in the cash book. Clear? Because it is a credit transaction. Next point is on 10th June, check, received check from Ram in full settlement of his account. 7,230 ka check mila hai Ram se full settlement mein. Dekhiye upar Ram ko credit goods sale kiya tha. 7,500 का जिसमें से चेक मिला है 7,230 का इन फुल सेटलमेंट. फुल सेटलमेंट का मतलब क्या होता है बेटा? 7,230 रुपये देकर हिसाब किताब बराबर हो गया. मीन्स बाकी क्या रहेगा? डिस्काउंट रहेगा. क्लियर? अब देखिए क्या आगे इस चेक को कभी बैंक में जमा कराया है? ऑन 12th जून को देखिए, चेक रिसीव्ड ऑन 10th जून डिपॉजिटेड इन टू द बैंक में जमा कराया. इट मीन्स 10 तारीख को उसने सेम डे बैंक में जमा नहीं करा. क्लियर? तो यहाँ पे 10 को क्या एंट्री हमारी रहेगी? चेक इन हैंड अकाउंट डेबिट टू राम. इट विल नॉट रिकॉर्ड इन द कैश बुक. क्लियर? और 11th कमीशन पेड टू एजेंट. एजेंट को कमीशन पे किया है 11th को बाय कमीशन अकाउंट. हाउ मच अकाउंट? 650 रुपीज कैश कम हो जाएगी. नेक्स्ट इज ऑन 12th जो 10th डेट वाला चेक था उसको जमा कराया बैंक में. देन एंट्री विल बी बैंक अकाउंट डेबिट टू चेक इन हैंड अकाउंट. तो क्या लिखेंगे? 12th को टू चेक इन हैंड अकाउंट. और कितना अमाउंट था? 7,230. अमाउंट ऊपर गिवन है आपको, साथ के साथ नहीं दिया हुआ है नीचे. क्लियर? नेक्स्ट ऑन 15th ऑफिस फर्नीचर परचेज इन कैश फ्रॉम मॉडर्न फर्नीचर हाउस. ऑफिस फर्नीचर परचेज किया है 15th को, देन बाय फर्नीचर अकाउंट. क्लियर? एंट्री क्या होती है? ऑफिस फर्नीचर खरीदा है, फर्नीचर अकाउंट डेबिट टू
कैश अकाउंट फिर बोला गया है आपको 12,000 रुपीज. नेक्स्ट इज ऑन 16 पेड फॉर रेंट. रेंट पे किया है, रेंट पेड ऑलवेज इन द फॉर्म ऑफ कैश और बैंक, ठीक है, 550 रुपीज. नेक्स्ट इज ऑन 18 ड्रू चेक फॉर पर्सनल यूज. पर्सनल यूज के लिए चेक यूज किया गया, इट मीन्स ड्रॉइंग्स, क्लियर, ऑन 18 बाय ड्रॉइंग्स, बाय ड्रॉइंग्स अकाउंट एंड सब्जेक्ट फ्रॉम बैंक. चेक इशू किया है ना, चेक यूज किया है, इट मीन्स बैंक बैलेंस रिड्यूस हो जाएगा. नेक्स्ट ट्रांजेक्शन इज सोल्ड गुड्स टू घनश्याम ऑन क्रेडिट. इट विल बी रिकॉर्डेड और नॉट? नो, इट इज क्रेडिट ट्रांजेक्शन. ऑन 24th रिसीव्ड फ्रॉम घनश्याम अ चेक फॉर ₹5,000 इमीडिएटली डिपॉजिटेड इन टू द बैंक एंड कैश ₹3,600. घनश्याम से 5,000 का चेक मिला है, सेम डे डिपॉजिट करा दिया और 3,600 की कैश मिली है. एंट्री क्या रहेगी? कैश डेबिट, बैंक डेबिट टू घनश्याम, क्लियर. तो क्या लिखेंगे? टू घनश्याम, टू घनश्याम कैश 3,600 एंड चेक 5,000. ये सेम डे डिपॉजिट करा दी इसलिए रिकॉर्ड, क्लियर. नेक्स्ट ट्रांजेक्शन इज withdrew from bank for office use. बैंक से निकाले हैं ऑफिस यूज के लिए. 125 विड्रॉ करने की एंट्री क्या होती है? कैश डेबिट बैंक अकाउंट, क्वार्टर एंट्री क्लियर टू बैंक अकाउंट. अमाउंट कहाँ जाएगा? कैश में 10,000 निकाले गए, क्लियर. क्वार्टर एंट्री के लिए सी लिखेंगे और 25 को बाई कैश अकाउंट और अमाउंट जाएगा बैंक में 10,000. इट इज ऑल्सो ए कॉन्ट्रैक्ट, क्लियर. नेक्स्ट इज रिसीव्ड अ चेक फ्रॉम एक्स एंड एंडोर्स्ड इट टू वाई ऑन 29th जून. 29 जून को उसको वाई को भेज दिया. अब देखिए 25 को वो चेक मिला है तो उसकी क्या ट्रांजेक्शन रहेगी? जमा तो नहीं कराया, डिपॉजिट नहीं हुआ है, इट मीन्स चेकिंग हैज अकाउंट डेबिट टू एक्स और फिर उसे Y को एंडोर्स कर दिया, इट मीन्स Y डेबिट टू चेक इन है, तो वो रिकॉर्ड नहीं होगा, क्लियर. नेक्स्ट इज गुड्स सोल्ड टू मोहन ऑन क्रेडिट. ये भी रिकॉर्ड नहीं होगा, उधार में बेचा गया है. नेक्स्ट इज रिसीव्ड अ मनी ऑर्डर फ्रॉम मोहन. मोहन से एक मनी ऑर्डर रिसीव हुआ है. मनी ऑर्डर कैश की फॉर्म में होता है टू मोहन. कितना? 300 रुपीज का मनी ऑर्डर मिला है एंड पेड सैलरी बाय चेक ऑन 30th. तो बाय सैलरी अकाउंट एंड कहाँ से कम होगी? ये बैंक से कम होगी, चेक से पेमेंट हुई है, क्लियर. तो ये क्वेश्चन नंबर आपका 9 था बेटा. उसके बाद बैलेंस 16 जून के अंदर रिपोर्ट दोबारा बोलना. 16 जून की में चेक से हुई है शायद, आपने कैश में नहीं पेड फॉर रेंट दिया है बेटा. ओनली पेड फॉर रेंट. जब कुछ भी क्लियर नहीं है इट मीन्स कैश. अगर ये आता रेंट पेड बाय चेक, क्लियर, तो आप उसे बैंक से कम करते, क्लियर है. उसके बाद बैलेंसेस निकाल के टोटल की